आप देख सकते हो ये मेरा फर्स्ट कैच, ये 1 किलो से ऊपर है। तो मैं अभी अभी स्पॉट पे आया था। ये मेरा रोड ब्लैक पर्ल और टीका ऊरस जो मैंने शफ़ी भाई से मंगवाया था। तो ये मेरा फर्स्ट कैच और अभी आया हूँ, जस्ट 10 मिनट हुआ है। तो मैं बॉबी स्नेक हेड फिशिंग पठानकोट पंजाब से, आप देख सकते हो ये मेरा सुबह का पहला शिकार।